सारे नहीं सत श्री अकाल, वेलकम टू द चैनल। अज का ब्लॉग हैगा जी बैली फैट से, जिहड़ी इधर फैट हुंदी आ वी उहनूं आपां किवें घटाइए। तो मैं सिंपल तुहानूं 5-6 एक एक्सरसाइजां दसूंगा जिहदे नाल आपां बहुत ईजली बैली फैट घटा सकते हैं। तो बाकी ये एक्सरसाइज नूं कोई भी कर सकता है, यह स्पैशली लेडीज़ लई है वैसे, जिन्हां दा उहनां दा क्योंकि बैली फैट ना जिहड़ा इत्थों फैट जा वह लमकदा हुंदा नीचे नूं, वह वधिया नहीं लगता हैगा। तो बाकी ये एक्सरसाइज नूं जिहड़े फीमेल्स मेल्स दोनों कर सकते हैं, तो जिहड़े बच्चे ने जिवें बॉयज़ 17 ईयरस तो घट जां गर्ल्स हो गई 15-16 ईयरस तो घट ना करन, क्योंकि उहदे नाल फिर कई बार ग्रोथ च फर्क पै जांदा, क्योंकि एब्स दीआं वी एक्सरसाइजिस ने, फिर उहनां दी कई बार हाइट उत्थे ही खड़ सकदी है। तां एक्सरसाइजां मैं तुहानूं एंड तक दसदा किहड़ियां-किहड़ियां लाउणियां ने, किवें-किवें लाउणियां ने, ते तुसीं आ एक्सरसाइजां नूं घरे ट्राई करो ते फिर मैनूं दस्सिओ। तो हाँ जी, पहली एक्सरसाइज हैगी है जी बर्पीस, इहनूं पंजाबी आपां बर्फी कह दिंदे आ, भी मजाक मजाक च कई बार ऐं कह दिंदे ने भी जिहने बर्फी खा के फिट रहना तो वो आ एक्सरसाइज करिया करो। तो हुण मैं तुहानूं वह एक्सरसाइज करके दिखाउणा है किवें लाउणी है। हाँ जी, जिहड़े बिगनर्स ने जिन्हां ने एक्सरसाइज अजे स्टार्ट कीती आ उन्हां तों पुशअप्स नहीं लगने हैगे, तां मैं उन्हां लई इक होर दस रहा, वो थोड़ा ईजी है, इदों एक्सरसाइज सेम आ, बस उस च आपां पुशअप्स नहीं लाउणे हैगे। तां बिगनिंग दे विच तुसीं आह कर सकदे, उदू बाद जिहड़ी ओरिजिनल बर्पीज आ वह ला लिया करो। तां देख लो, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਸੀ। ਆਹ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਟ੍ਰੈਚਿੰਗ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੰਪਿੰਗ ਜੈਕਸ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਾਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼, ਇਹ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵਾਰਮ ਅਪ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਤਾਂ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਲਾਉਣੀ ਹੈ, 3 ਸੈੱਟ ਲਾਉਣੇ ਆ ਅਤੇ ਮੈਕਸੀਮਮ 12 ਰੈਪਸ ਲਾਉਣੇ ਆ ਇਹਦੇ, ਮਤਲਬ ਕਿ 12 ਟਾਈਮਸ ਲਾਉਣੀਆਂ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਲਾਈ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਗਿਣਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਜਾਣੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਐਂ ਨਾ ਕਰਿਓ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਸੈੱਟ 'ਚ ਵੱਧ ਲਾ ਲੈਣ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਨੀਆਂ ਲੱਗਣ ਨਾ। ਆਪਾਂ 3 ਸੈੱਟ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਗਨਰਸ ਨੇ ਉਹ ਇਹ 5-5 ਲਾ ਲੈਣ, ਮਤਲਬ 5 ਲਾ ਕੇ ਬ੍ਰੇਕ ਲਾ ਲੈਣ ਫਿਰ 5 ਲਾ ਲੈਣ, ਮਤਲਬ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਆਪਾਂ 3 ਸੈੱਟ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਐਵੇਂ ਅਗਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਆ, ਅਗਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਹਾਈ ਨੀਜ਼, ਇਹ ਤੁਸੀਂ 20-30 ਟਾਈਮਸ ਲਾਉਣੀ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਦਾ। ਇਹਦੇ ਆਪਾਂ 3 ਸੈੱਟ ਲਾਉਣੇ ਆ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਲਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਘੱਟ ਲਾ ਲੇ, ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ 20-30 ਟਾਈਮਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਦੂ ਅਗਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਮਾਊਂਟੇਨ ਕਲਾਈਂਬਰਸ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ 20-30 ਟਾਈਮਸ ਕਰਨਾ ਅਤੇ 3 ਸੈੱਟ ਕਰਨੇ ਆ। ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਸਕਿੱਪ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਨਾ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਇੱਕਦਮ ਯਾਦ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਸਕਿੱਪ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਅਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਐਂਡ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਟਿਪ ਦੱਸੂੰਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਛੇਤੀ ਵੇਟ ਲੋਸ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਗਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ 'ਤੇ। ਅਗਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਰਸ਼ੀਅਨ ਟਵਿਸਟ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਾ। ਜਿਹੜੇ ਬਿਗਨਰਸ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਜੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਟਵਿਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਇਕੱਲੀਆਂ ਲੈਗਸ ਹੋਲਡ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੋਲਡ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ 20-30 ਸੈਕਿੰਡਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖੋ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ 3 ਸੈੱਟ ਲਾਉਣੇ ਆ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬਾਲ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੇਟ ਵੀ ਫੜ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਨੇ ਉਹ ਬਾਲ ਫੜ ਕੇ ਵੀ ਲਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਦੂ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ ਪਲੈਂਕ। ਆਹ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ 30 ਸੈਕਿੰਡਸ ਹੋਲਡ ਰੱਖਣਾ, ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੋਲਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 20 ਸੈਕਿੰਡਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, 15 ਸੈਕਿੰਡਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਸੈੱਟ ਆਪਾਂ 3 ਹੀ ਰੱਖਣੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਢਿੱਡ ਉੱਤੇ ਨੀਚੇ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਫਲੈਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਵਧੀਆ ਸ਼ੇਪ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਆਪਣੀਆਂ 2 ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਢਿੱਡ ਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਸਟ ਦੱਸਦਾ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਰੰਚੀਜ਼। ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਪਲ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਇੱਦਾਂ ਪੈ ਜਾਣਾ ਬਸ। I won't stop like the others, I will
मैक्सीम तुम ये 12 सैट लाने ने, मिनीम तुम 4, 5, 6 तो स्टार्ट कर लो, 5 तो स्टार्ट कर लो, सैट तुम प्लीज़ 3 ही रखियो। इदा ना करो कि पहले सैट च तुम 12 ला दो, दूजे चे तो लगन ना, फिर ब्रेक लैके 5 ला दो, उदू वजिए 5 लाओ 5 लाओ 5 लाओ, मतलब 3 सैट मेनटेन रखो। तो हम एक मैं लास्ट एक्सरसाइज दस रहा, वो जो साइड से फैट हों बहुत काम कर दिया, वो तुम फिर हम वो देखो किमें करते हैं। एक्सरसाइज दे विच जिहड़ी लैग है तुसीं वेस्ट दे पैरलल रख लो, जे तुहाडे तो नहीं रखी आंदी तां थोड़ा जिहा डिकलाइन कर लो, मतलब आम जिहड़ा बंदा घरे ला रहा आराम नाल उह चेयर ते रख के कर सकदा है, ते आ लत स्ट्रेट रखनी आ। ते इहदे नाल अपनी एक्सरसाइजां सारियां मुक गईआं, ते मैं तुहानूं इक थोड़ी जिही होर एक्सरसाइज दसना चाहुंदा, उह एडिशनल है, मतलब कि उह हैगी थाइज लई। कई बार थाइज ना मीनस थोड़े सॉफ्ट हुंदे आ जां लूज हुंदे आ, उह वधिया नहीं लगदे हैगे शेप च। ये सिर्फ एक एक्सरसाइज दस रहा, यह कोई भी ला सकता, तो ना जेड़े तुहाडे थाइज ने वो टाइट हो जाएंगे। ये एक्सरसाइज का नाम है जी स्क्वैट्स, हुण मैं तुहानूं ला के दिखाउणा। गोडे ना अगे नहीं जाने चाहिए, मतलब तुसीं आए नहीं लाउणी हैगी, आए नहीं बैठना हैगा, आ सारे हिप पिछे लैके जानी है इदां, ना कि इदा लाउणी है। ये बहुत वड्डी गलती आ, इहदे नाल फर्क नहीं पैंदा हैगा, बाद चो तुसीं मैनूं कहोगे कि साडा टाइट नहीं होया जी, ऐ हो गया, ठीक है जी। हुण आ देखो इहनूं आपां ऐ लैके जाणा, किते तुसीं ऐ बैठे जावो, इहदे ध्यान रखियो, इहदे तुसीं 12 सैट लाओ 3 वार। जिहड़ी मैं तुहानूं इक गलती दसी आ, उह ऐ तुहानूं पता लग जूगा, क्योंकि जदों आपां बहने आ आपणे नीज़ चक्के जांदे ने, पर जिहड़ी आपां स्क्वैट लाउणी आपणा सारा पैर हेठां लग्गिया होऊगा, देखो इदा। तो यह जी एक्सरसाइजिज, ये तुम 3 सैट लाने 12-12 रैप्स के, स्टार्टिंग घट लाओ। तो एक मैं तुम्हें होर गल कहनी आ, एक्सरसाइजा जोड़ा बंदा बिगनर आ स्टार्ट करेगा वो मतलब कि हफ्ता लाऊगा, जो वह सही लाँगा उन्हें कहना मेरे ढिड च चीसा पैदा ने, पट्टा च दर्द हों, लत्तों दर्द हों, मेरे तो खड़ा नहीं होया जाता, एक्सरसाइज करके मेरे पेन हों, यदि 2 हफ्ते होगा, 2-3 हफ्ते तुहाडे पेन होना, पेन तो होंगे क्योंकि जिहड़ी चीज़ च फर्क पैंदा उस च पेन तो होगा। हुण जिन्हां दा ढिड वड्डा है वह एक्सरसाइज लाउणगे, उन्हां दे ढिड च खिच पू, खिच ताइयों पैंदी है जे तुहाडा ढिड घट रहा है जां उस च कोई चेंज आ रहा है, तां एक्सरसाइजां तुसीं लाओ ते हौली हौली फर्क पै जूगा बॉडी दे विच। जिहड़ा बंदा ये एक्सरसाइज जां फीमेल मेल आ कोई भी ला रहा, वह 30 डेज़ दे विच उहनूं फर्क पता लग जूगा, जां तां तुसीं आपदे इंचिज मिल लिओ, जां फिर तुसीं पिक भी खिच लोगे। मैं इत्थे कईयां नूं करवाई भी है वैसे, उन्हां दा बहुत ज़्यादा फर्क पिया, इहो जिहे वॉकिंग नाल उन्ना फर्क नहीं पैंदा ढिड दा, जां जिहड़े बंदे जॉगिंग करदे ने। मैं इह नहीं कहिंदा वी उह ना करो, उह भी करो, पर इह सिद्धा ढिड ते इफेक्ट करदे ने, क्योंकि कई लेडीज़ हुंदियां ने उह सिद्धा कहिंदे ने वी साडा तां ढिड घटा दो, होर सानूं कुछ भी नहीं चाहिदा, इह स्पैशली उन्हां लई आ। तां तुसीं आ एक्सरसाइजां करो, हौली हौली तुहानूं बहुत मतलब कि हौली हौली तुहाडा घट जाणा ढिड, ते तुसीं फिट हो जाओगे। तो हुण जिहड़ी मैं तुहानूं इक टिप दसनी सी, जिन्हां ने वेट भी लॉस करना, आ एक्सरसाइज नमेड़ के 10 मिनटां बाद तुसीं कोसा पानी करके उहदे विच अद्धा नींबू निचोड़ लो, जे कोई शूगर ऐड नहीं करनी, कोई मिठा ऐड नहीं करना, जे तुहानूं टेस्टलैस थोड़ा जिहा बकबका जिहा लगदा तां तुसीं उस दे विच थोड़ा जिहा काला नमक पा सकदे हो, इहनां तों मतलब कि उह ठंडा नहीं होना चाहीदा, तुसीं सिप सिप करके गर्म पीना, ते उद्दू बाद इह तुसीं एक्सरसाइज तों बाद पीना, तो थोड़ मतलब कि अद्धे घंटे एक दी ब्रेक ला के उदू बाद नहाना, ऐ नहीं भी पसीना है तुसी नाल दी नाल नहाउण लग गए, फिर बॉडी का टैंपरेचर का फर्क पै जाता। इहनां ये सिर्फ उही करन जिन्हां ने वेट भी घटाउणा, नींबू पानी वाली रैसपी उन्हां दी लई नहीं हैगी, जिन्हां ने कल्ला ढिड घटाउणा ते वेट उन्ना ही मेनटेन करना, प्लीज़ वो ना लैन, जिन्हां ने वेट भी घटाउणा सिर्फ उही लैन। तां बाकी जे तुहानूं फिर भी कोई प्रॉब्लम आउंदी आ, कोई डाउट लगता, तां तुसीं कमेंट बॉक्स च पाओ, मैं तुहाडा हल करदा, ते फिर अगली वीडियो दी मैनूं सजेशन भी दिओ वी अगली वीडियो काते बनाईए, ठीक है जी। फिर वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।